तो हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं कि फ़नी साउंड इफेक्ट कहाँ से लेते हैं। देखिए भाई, वीडियो बनाने के लिए, वीडियो को वायरल करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है फ़नी साउंड इफेक्ट। तो वही मैं बताने जा रहा हूँ कि साउंड इफेक्ट कहाँ से लेनी है और कैसी साउंड इफेक्ट किस तरह से सेट करना है और किस तरह से साउंड इफेक्ट काम करता है और किस तरह से साउंड इफेक्ट लगाने पे वीडियो वायरल होता है। चाहते हैं, अगर वीडियो बनाना चाहते हैं तो साउंड इफेक्ट मैं बताता हूँ मेरे कहाँ से लेनी है। मैं इसी वीडियो में साउंड इफेक्ट भी डाल देता हूँ और मैं अपने इंस्टाग्राम का आईडीज़ में डाल देता हूँ कि वहाँ से आपको सारे फ़नी साउंड इफेक्ट जो है वो मिल जाएंगे। अगर आप फॉलो करिएगा तो ही मिलेंगे, क्योंकि बिना फॉलो वाले को साउंड इफेक्ट नहीं मिल सकता है। तो चलिए चलते हैं, हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर बताता हूँ कहाँ पे साउंड इफेक्ट लेनी है। रोम रोम भाइयों, रुको जरा, सबर करो। शाबाश बेटा। खत्म, बाय बाय, टाटा।